नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो हम वाइमॉक्स कैप्सूल नाम से है और फार्मूला आपका एमॉक्सिसिलिन है। बहुत ही टॉप दवा है ये, बहुत तरह का काम में आता है। एंटीबायोटिक, बहुत अच्छा सुंदर का एंटीबायोटिक है ये। और इस दवा का काम है, कोई भी घाव कहीं भी हुआ है, सुबह दोपहर शाम भी खा सकते हैं। बड़े आदमी के लिए एक एक कैप्सूल सुबह शाम भी चल सकता है। एक एक कैप्सूल बहुत ही टॉप क्लास का कैप्सूल है। इस कैप्सूल से आपका कोई भी बैक्टीरिया अगर शरीर में आ गया है कहीं से, जैसे कि फीवर भी आता है, बुखार जिसको कहा जाता है, जैसे कि आपका गले में खराश या खिच खिच, तो बहुत ही अच्छा काम करता है इस कैप्सूल से। खांसी पूरा जोर हो गया है, खूब खांसी आता है, रात में नींद नहीं होता है, इस कैप्सूल को सेवन करें सुबह शाम। खांसी एकदम चला जाएगा 3 दिन में, और खांसी बोलेगा नहीं रहेंगे आपके पास। बहुत ही अच्छा कैप्सूल है वाइमॉक्स। इस कैप्सूल को बनाया है एबॉट कंपनी ने। एमॉक्सिसिलिन 500 mg का बनाया हुआ है एबॉट कंपनी के। इसका नाम दिया है वाइमॉक्स। वाइमॉक्स बहुत ही टॉप क्लास का कैप्सूल है। रोज़ाना एक कैप्सूल करके सुबह शाम खाने से किसी भी तरह के परेशानियां, जैसे बुखार, गले में खराश, आपका कोई भी बैक्टीरिया से घाव बन गया है, तो इस कैप्सूल को खाने से ठीक हो जाता है। बहुत ही अच्छा है दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला अपडेट पाने के लिए एक सब्सक्राइब करें। आज का वीडियो समाप्त। नमस्कार। आगे वीडियो फिर लाएंगे अच्छा। तब तक के लिए समाप्त।